गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आज मुझे पता चला इतना टैलेंटेड हूँ मैं कि बड़ा ही सुन के। अभी मैं आप लोगों के सामने एक पोइम सुनाने जा रहा हूँ। एक्चुअली इस पोइम में क्या खास बात है कि जिस कवि ने ये लिखी है उसने कहा कि मैं पूरी दुनिया को ये पोइम सुना चुका हूँ, बट जिसको सुनानी थी, जिसके लिए लिखी थी, उसको सुना नहीं पाया। पोइम की एक एक वर्डिंग बहुत खास है, बहुत अच्छे से लिखी गई है और हर एक लाइन में एक अलग बात है। तो ये आप पे डिपेंड करता है आप किस तरीके से इसको सुनते हो और लेते हो अपनी लाइफ में। ठीक है। तेजाब की इस झील में ये कश्तियाँ जल जाएगी, तेजाब की इस झील में ये कश्तियाँ जल जाएगी। ये झील प्यासों का आशियाना नहीं कुछ और है। चुपचाप हम हैं चल रहे और रोशनी है मिल रही, पर कौन क्यों है चल रहा इस बात पर है प्रश्न नहीं। सामने झरना है और प्यास पर है प्रश्न नहीं। जिंदगी के इस धुएं से मौत का एक कस सही, जिंदगी के इस धुएं से मौत का एक कस सही। मैली चादर में लिपट के हम उसे रोज निहारा करते हैं, झलकी आंखों से कांटों के गुलशन को संवारा करते हैं और घावों के इस मलबे से घायल सा हाथ निकलता है और सांसों की गर्मी से इस दिल का मोम पिघलता है और हाल अपना देखने को दो निगाहें तक नहीं। जिंदगी के इस धुएं से मौत का एक कस सही। इस नीरज से इस नीरण का मुझको दिखता है अंत नहीं और मौन में सच को अपना लूं। अरे मैं भी कोई संत नहीं, सब कुछ समेट कर अब हम अपना आग लगाने बैठे हैं, पर दिल का कोना जलता है तो जलने की दुर्गंध नहीं। सामने जलता है सब कुछ पर रोकने का हक नहीं। जिंदगी के इस धुएं से मौत का एक कस सही। सूरज की इस गर्मी से इस दिन का आभास न होता है, अंदर इतने अंगारे हैं कि हर बात पे ही दिल रोता है और मदिरालय में मानव की स्थिति भी कैसी होती है। अंगूर के आंसू पीकर वो अपने आंसू धोता है और निर्लज्ज है ये मन मेरा इस बात पर है शक नहीं। जिंदगी के इस धुएं से मौत का एक कस सही। निशब्द रात के साए में जब सपने तिरोहित होते हैं और आंख मूंद कर तकिए पर हम मन ही मन रोते हैं, जब सांझ घोषणा होती है और नींद भी नहीं सोती है, खिड़की पर लटका पर्दा भी जब दर्द सभी ढक लेता है और मेरा अपना साया भी विश्वास मेरा ढक लेता है, जब प्रश्न यक्ष के होते हैं और मैं संकित सा होता हूँ, जीवन जब धोखा देता है और मैं कल्पित सा होता हूँ, जब भाव तो पूरे होते हैं पर रात अधूरी होती है, दिन जब पूरा ढल जाता है और बात अधूरी होती है, गांव से निकला रक्त भी जब मदिरा सा लगने लगता है, प्यालों के झलकने का स्वर भी करुणा में क्रंदन लगता है, जब मौन भाग्य पर भी मैं अपने दांव लगाए जाता हूँ, सब कुछ होकर बेसुध त्योहार मनाए जाता हूँ। पस्तो समाप्त हो जाता है पर पांव नहीं है दुखते हैं, भीतर इतने गहरे गांव हैं कि रिश्ते हैं पर न चुकते हैं, जब लाज बचाने को कृष्ण का चीर भी कम पड़ जाता है और वैकुंठ लोक का शीर भी जब निस्वाद सरल बन जाता है और भंवरे को भी मृगंध पात्र जब विस्सा लगने लगता है, जब प्यास सुधा की होती है और जल भी जलने लगता है, तब मैं अपने ही सुगध अंश का हत्यारा बन जाता हूँ। अब देर हो गई कहने में, जब सोच के ये पछताता हूँ, साहिलों से टकराकर लहरें चूर चूर हो जाती है, तब तन्हाई हमसे मिलने को मजबूर हो जाती है। मजबूत और मजबूर में, ये बात सुनना अच्छे से, मजबूत और मजबूर में दुनिया बटी सी है, अगर हम मजबूर न होते तो मजबूतों का क्या होता। के गालों में भी अब आग सी क्यों है, ओश की बूंदे लगे अब दाग सी क्यों है, ये जानकर भी हम चुपचाप से हैं बैठे, अगर हम चुप न होते तो खामोशी का क्या होता। शिखर भी अब मुझको सिफर लगते हैं, हवा के हर रुख पर अब हम नजर रखते हैं, तेरी झलक को देखकर हम होश न खो बैठे, अगर हम होश न खोते तो बेहोशी का क्या होता। आंधियां हैं आगे बहुत तूफान लाखों हैं, इन रास्तों पर बिखरे अरमान लाखों हैं, खुद को जलाकर हमने राह करी रोशन, अगर हम चुपचाप न चलते तो इन रास्तों का क्या होता। उमंग एहसासों की अब तुम हवन कर दो, अरमान आरजू को जिंदा दफन कर दो, नशा ये 4 दिन का है फिर तो हम भी समझ लेंगे, सुर तो फिर भी मचल लेते पर मंदिश का क्या होता। मिलकर मुस्कुराने का अब दस्तूर सा क्यों है, सामने सागर है पर शख्स मजबूर सा क्यों है, समंदर के किनारे पर हम तो एक प्यासे से पंछी हैं, अगर तुम बारिश न होती तो हम प्यासों का क्या होता। जहन की हर आह में एक कशिश होती है, चिंगारी में भी दोस्त कोई तो तपिश होती है, आगाज तो सोचा पर अंजाम न सोचा, अगर अंजाम सोचता तो आगाज का क्या होता। प्रतीक्षा के इस पथ पर मुझे एक शून्य सा दिखता है, नस्तर है मेरी सांसों में जो नस की कलियों में चुभता है, रेत में कीकर का पेड़ सही पर हरा रंग तो कहीं दिखता है और चौराहे पर हाट लगी और दर्द वहां पर बिकता है।
माचिस की तीली एक बची और आग लगाना मुश्किल था। अब मौन पड़ा ये शव मेरा, गर्मी में सिमटा है। काजल की लक्ष्मण रेखा जब आंसू ये पार कर जाते हैं, और गालों पर काला मोती जब एक जगह न टिकता है। संचय करके इन भावों को कविता का रूप में देता हूँ। बस छोड़ तुम्हें ये सारा जग इस कविता के रस को चखता है। बस छोड़ तुम्हें ये सारा जग इस कविता के रस को चखता है।